सो हाय फ्रेंड्स, थाईलैंड सीरीज़ के सेकेंड वीडियो में स्वागत है आपका। आज हम लोग देखने वाले हैं पटाया का सबसे पुराना और मोस्ट फेमस कैबरे शो जिसका नाम है अल्काज़र। इसमें बहुत सारी कंट्रीज़ के डांस फॉर्म्स और कल्चर्स देखने को मिलेंगे आपको। तो चलिए चलते हैं और इस वीडियो को एंजॉय करते हैं। We can be as one in the same.